ऑयल का प्रेशर बहुत ही तेज़ है, ये थोड़ा सा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। तो आज एक नई वीडियो, आज हम आपको बताएंगे कि ऑक्शन में हम लोग नॉर्मली गाड़ी किस तरह से लेके जाते हैं। और अभी खैर मैंने जो गाड़ी है, ट्रक है, वो ले ली है और अभी इधर से मैं निकल चुका हूँ ऑक्शन के लिए, क्योंकि सफ़र थोड़ा ज़्यादा है। इसलिए नॉर्मल रोड से जाएंगे तो सिग्नल वगैरह होते हैं, टाइम काफ़ी ज़्यादा लग जाएगा, 3 से 4 घंटे। इसलिए अभी मैं बाय जो है ना हाईवे से जाऊँगा। हाईवे से ये है कि तकरीबन 1.5 से 2 घंटे लगेंगे मुझे ऑप्शन तक जाने में। ऑप्शन में जाके इसकी लिस्ट कैसे लिखती है, क्या प्रोसीजर होता है, वो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको जापान में ऑप्शन में गाड़ी किस तरह लेके जाई जाती है। सही है, तो मेरे साथ रहिएगा, स्टेप बाय स्टेप आगे आपको पूरे जर्नी के बारे में बताऊँगा। जापान की खूबसूरती ये भी है, देखें अभी रास्ते में हम लोग जा रहे हैं, ट्रक में चला रहा हूँ। इधर टनल इतने ज़्यादा हैं कि नॉर्मली आप जिस सिटी में भी जाएंगे आपको इस तरह के टनल नॉर्मली मिलेंगे, क्योंकि सारा इलाका ज़्यादातर जो है वो पहाड़ी इलाका है। तो पहाड़ों को काट के इन लोगों ने रोड्स बनाई हुई हैं, हाईवे की या नॉर्मल रोड्स भी जो है ना, उनमें आपको टनल जो है ना वो नॉर्मल सी बात है। तो अभी थोड़ी देर में हम लोग बस हाईवे चढ़ने वाले हैं। टाइम तकरीबन 11 बज गए हैं, 11 बजे का टाइम हो गया है और 11 बजे हम लोग निकले हैं। ऑलमोस्ट 1 बजे तक हम लोग ऑक्शन में पहुंचेंगे, क्योंकि आज अभी सुबह के टाइम ही नॉर्मली इस टाइम रश इतना नहीं होता, लेकिन आज थोड़ा रश बढ़ गया। ये तो मामूल का हिस्सा काम का। हम लोग टनल से बाहर आ गए हैं। धूप काफ़ी ज़्यादा है आज, सुबह 11 बजे, और टेम्परेचर ऑलमोस्ट जो है वो 35 तक चला गया है वेदर। हाँ जी, 34 देखें टेम्परेचर शो कर रहा है, क्लियर है। मिनिमम 23 है। यह कि अपना हवा हल्की फुल्की चलती रहती है, हबस नहीं होती है। धूप काफ़ी तेज़ होती है इधर, बहुत ही जो है ना कहें कि तेज़ धूप है जो कि चुभती है। लेकिन ये है कि हबस वाला जिस तरह पाकिस्तान होती है, हबस हो जाती है। हम नॉर्मली आप अगर पंखे के सामने भी बैठे तो खुश्क नहीं होती है आपका पसीना जो है। खैर चलते हैं, अभी गर्मी है, काम तो फिर साथ साथ ही चलते हैं। तो इंशाल्लाह जो है ना अभी हम थोड़ी देर में हाईवे इधर से चढ़ेंगे, फिर हाईवे का भी थोड़ा सा एक्सपीरियंस आपको दिखाऊंगा जापान के। और जापान के रोड जो है बिल्कुल साफ़ है, थोड़े से जो है ना मतलब तंग रोड है इधर, लेकिन ये है कि रूल्स रेगुलेशंस एंड ट्रैफिक अपने हर बंदा अपनी लाइन में रख के चलाता है गाड़ी, तो इसलिए इतनी कोई डिस्टर्बेंस नहीं होती है। रोड छोटे होने की वजह से भी रोड साफ़ सुथरे हैं, सारे लोग रूल रेगुलेशंस की पाबंदी करते हैं। और अभी हम लोग जो है ना बस हाईवे के जो एंटर है उसके पास पहुंच चुके हैं। इधर से ये ग्रीन लाइन है, ग्रीन लाइन में आपने रहना है जब भी हाईवे पे चढ़ने के लिए। इधर से हम लोग इसका राइट का करेंगे सिग्नल, आगे से गाड़ी नहीं आ रही, हम लोग राइट हो सकते हैं। इधर से हम लोग हो गए राइट, ये एक्सप्रेस वे पे हम लोग चढ़ेंगे।
बाद आएगा टोल प्लाजा। ये रोड के ऊपर इन्होंने जो अपना रेड निशान बनाए हुए हैं, तो इसका मतलब थोड़ा सा ये है कि गाड़ी स्लिप नहीं होती। और दूसरा, हमारे पास क्योंकि ईटीसी कार्ड नहीं है, इसलिए हम लोग नॉर्मल वाली साइड पे जाएंगे। ये टोल प्लाजा आ गया, टोल प्लाजा, इधर हम लोग खड़ी करेंगे गाड़ी। खड़ी की है तो ये कार्ड जो है निकलेगा ना, ये जिधर से हम लोग इंटर हुए हैं उधर से ये कार्ड निकला, और फिर जिधर से एग्ज़िट पकड़ना है उधर ये कार्ड एंटर करेंगे, वो आपको पेमेंट बता देगा, जी आपकी पेमेंट इतनी बनी है। ये वाली मशीन लगी होती है। तो अभी हम लोग चलते नेक्स्ट अपने सफ़र की तरफ। ट्रकों की ऑक्शन में, जो कि जापान की सबसे बड़ी ऑक्शन है, उधर ये वाली गाड़ी हम लोग लेके जाएंगे। हाईवे पे जो है ना वो चढ़ गई। साइडों का व्यू इधर बड़े मज़े का होता है, ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है, तो ज़्यादातर इलाका है भी जो है वो अपना पहाड़ी इलाका है, तो इसलिए जो है ना वो व्यू बड़े बड़े मज़े के होते हैं। इंटरचेंज इन्होंने बनाया हुआ था, अभी हम लोग मेन ये इसके ऊपर चढ़ जाएंगे, हाईवे के ऊपर। इधर क्योंकि ज़्यादातर स्पीड जो है वो उसका बड़ा ख़ास ख्याल रखना पड़ता है। जापान में स्पीड लिमिट थोड़ी सी कम होती है। नॉर्मली हाईवे के ऊपर 80 की स्पीड लिमिट लिखी होती है, तो उस लिहाज से फिर जो है ना थोड़ा सा केयरफुल होकर ड्राइव करनी पड़ती है, ताकि कोई आपका चलान वगैरह ना हो जाए। मज़ीद स्टेप बाय स्टेप आगे आपको मैं बताता चलूँगा, और साथ रहिएगा। अभी हम लोग एग्ज़िट के पास ऑलमोस्ट पहुंच गए हैं। ऑप्शन का रास्ता इधर से तकरीबन 35 मिनट है, 27 किलोमीटर है, लेकिन तकरीबन 600 मीटर के बाद एग्ज़िट हम लोग उतरेंगे। उसके बाद फिर जो है ना, क्योंकि ये सबसे नज़दीक एग्ज़िट है जो कि ऑप्शन को लगता है, इसलिए हम लोग इधर उतरेंगे और फिर जो नॉर्मल नीचे वाले रोड होते हैं उस पर हम लोग ऑप्शन तक जाएंगे। ये गो का एग्ज़िट 72 नंबर, ये हम लोग ये एग्ज़िट से पहले स्पीड साथ ही इन्होंने लिखी हुई है 40 पे करनी है। 40 पे स्पीड करके, क्योंकि टर्न होता है, थोड़ी सी गाड़ी बड़ी केयरफुल इधर, ताकि किसी किस्म का कोई हादसा ना हो। ये तकरीबन कौन सा देखते हैं कितना बिल बना है। हाईवे बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, मुझे लगता है कि दुनिया का सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव जो हाईवे मोटरवे है इधर जापान में ही होगा। हम लोग क्योंकि नॉर्मल ईटीसी कार्ड नहीं है, तो इसलिए हम लोग नॉर्मल लेन में जाएंगे। हम लोग खड़े हो गए अभी इसमें जो है ना, जो कार्ड था हमारे पास वो एंटर करेंगे। ये कार्ड था, इसको हम लोग ये टिकट वाली जगह पे एंटर कर देंगे, फिर ये शो करेगा कितने पैसे बने। 2460 कैश वाली जगह पे एंटर करेंगे, 3000 एंटर करते हैं, बाकी जो भी है बिल वो वापस निकाल देगा एक एक करके अंदर के।
इधर में हमें चेंज मिल जाएगा। और आपको रसीद चाहिए तो ये वाला बटन दबाएं, ये रसीद वाला बटन। जी अभी हम हाईवे से नीचे उतर आए हैं, अभी चलते हैं ऑक्शन की तरफ। ऑक्शन का रास्ता है ऑलमोस्ट 30 मिनट, आधा घंटा लगेगा इधर से। मज़ीद फिर आपको दिखाते हैं ऑक्शन में जाके कि किस तरह से ऑक्शन में ट्रक को डाला जाता है। और ये ट्रकों की जापान की सबसे बड़ी ऑक्शन है, दुनिया की सबसे बड़ी है। ये तो मुझे आइडिया नहीं है, ऑलमोस्ट हो भी सकती है क्योंकि एट अ टाइम हज़ारों ट्रक जो है ना वो उनकी बिडिंग होती है। तो हर वीक ये ऑक्शन होती है सैटरडे वाले दिन। मज़ीद चलते हैं फिर आपको दिखाते हैं। जी दोस्तों, ऑक्शन का रास्ता इधर से तकरीबन रह गया 20 मिनट का। अभी हम लोग इधर रुके हैं, एक पेट्रोल पंप है और उसके साथ उन्होंने ऑप्शन बनाया हुआ है ट्रक वगैरह वॉश कर सकते हैं। थोड़ा सा इसको ऑक्शन में डालने से पहले वॉश कर लेते हैं। सर्विस स्टेशन पे हम लोग पहुंच चुके हैं, अभी चलते हैं बाहर। नॉर्मली छोटी गाड़ी के लिए सेपरेट सर्विस स्टेशन बना हुआ है इधर क्योंकि ज़रा ट्रक बड़े होते हैं। ऑटोमेटिक मशीन्स भी हैं, उधर भी आप वॉश कर सकते हैं जैसे वो बड़ा ट्रक वॉश किया जा रहा है। और बाकी दूसरा इन्होंने ये बनाया होता है, ये मशीन है, इसमें कॉइन डालने 100 येन 5 मिनट के लिए 100 येन डालेंगे आप, तो ये 5 मिनट के लिए मशीन चलेगी। मतलब 5 मिनट के लिए आप पानी मार सकते हैं। ये हमारा ट्रक है, ये पुराना ट्रक है काफ़ी, तो ये कि थोड़ा सा साफ़ हो तो ऑप्शन में ये अच्छा बिकने के चांसेस होते हैं। अंदर से थोड़ा गंदा था तो इसलिए मैंने सोचा इसको थोड़ा सा पानी मारा जाए। हम लोग भी 5 मिनट के लिए मशीन में कॉइन डालते हैं और इसको पानी मारते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा है, इसमें अभी कॉइन डालते हैं। ये 500 येन का कॉइन है, नहीं 500 का नहीं जाएगा, हमें ना 100 येन के कॉइन की ज़रूरत पड़ेगी। मैं चेक करता हूँ अगर पर्स में है तो। जी कॉइन 100 येन के मिल गए हैं। साइड पे ये थी 100 येन में 5 मिनट के लिए और ये है 200 में 8 मिनट के लिए। तो हम लोग इसमें ही डालते हैं, 8 मिनट में ज़रा अच्छी तरह से वॉश हो जाएगी। तो ये वाली इसको ओके करते हैं। अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे क्योंकि इसके अंदर थोड़ा सा ये यूज़ किया गया, ये बहुत ही गंदा बॉडी सबसे साफ हो गई। ट्रक जो है ना वो वॉश हो गया है, उसको नीचे कर देते हैं। और अभी निकलते हैं ऑप्शन की तरफ। तो ऑप्शन इधर से 15 से 20 मिनट लगेंगे। जी हम लोग पहुंच गए हैं ऑप्शन की एंट्रेंस के पास। इधर ट्रकों के साथ साथ गाड़ियों की ऑप्शन भी होती है, लेकिन ज़्यादा जो फेमस है ये ऑप्शन ट्रकों की वजह से है। अराई हो गया वहाँ इस साइड पे, ये गाड़ियों का पोर्शन बनाया हुआ है इन्होंने।
इसका नाम है अराई ऑप्शन। डिफरेंट सिटीज़ में है, लेकिन ये जो है ना अपना अराई ओयामा जो है ट्रकों के लिहाज से जापान की सबसे बड़ी ऑप्शन है। मज़ीद अंदर चल के दिखाता हूँ आपको। जी हम लोग ट्रकों वाली साइड पे जो है ना वो एंटर हो गए। अभी इधर इसकी लिस्ट लिखेंगे और इसको जो है ना अंदर पार्किंग में छोड़ देंगे। तो पहुंच गए हैं, इनसे लेते हैं लिस्ट वगैरह। कुंचिवा सेक्शन थोड़ा गलत हो गया था, अभी इसी सेक्शन में हम लोग आए हैं। इधर से लेते हैं इनसे लिस्ट और लिस्ट को लिखते हैं। ये चाचा जी खड़े हैं, इनसे कुंचिवा। नहीं जी, ये शीट है कि इन्होंने दी है, ये भी ऑप्शन लिस्ट के साथ अंदर रखनी होती है। ऑप्शन लिस्ट हमने लिख ली है, कंप्लीट हो गई है। और अब ये दोनों लिस्टें रेडी करके इसके सामने रखेंगे इधर। और इसको जो है ना उन्होंने बताया जी कि वो पिछली पार्किंग में खड़ा कर देना। तो चलते हैं उस तरफ। जाके फिर आगे जो नेक्स्ट वीक में गाड़ियाँ सेल होने के लिए टोटली सारी गाड़ियाँ ऑप्शन में कुछ बिक चुकी हैं और कुछ अभी नेक्स्ट वीक सेल होने के लिए लिस्ट में चढ़नी है। ज़्यादातर डंप ट्रक से पूछते हैं कि किधर खड़ी करनी है। मुझे उसने समझाया, उसने कहा जी इस तरफ से लेफ्ट होना है और फिर जो है ना इधर से सीधा जगह पे जो है ना ट्रक को खड़ा किया जाएगा। अभी जी हम लोग आ गए हैं पार्किंग में, इधर ट्रक खड़ा करना है। ये जी इधर हो गया खड़ा। हम खड़ा करते हैं, उसको करते हैं बंद, अपना सामान लेते हैं और अभी निकलते हैं इधर से। ये जी ट्रक कर दिया खड़ा। ये सारी जो है ना लिस्टिंग जितनी भी अपना लाइन है ये टोटली ऑक्शन में सेल करने के लिए हैं गाड़ियाँ। ये भी एक सेक्शन है इनका, सी सेक्शन, इसके बाद बी, ए, डी और उसके बाद कितने टन का ट्रक है, छोटे बड़े उससे बड़े ट्रक, हर ट्रक के सेक्शन उन्होंने अलग अलग बनाए हुए हैं। इन ट्रकों की ऑक्शन जो है वो हफ्ते वाले दिन होनी है। दूर दूर तक जिधर भी ध्यान पड़ेगा ना आपको सिर्फ ट्रक की ट्रक मिलेंगे। और मोस्टली इधर हमारे पाकिस्तानी, श्रीलंकन ये लोग जो है ना ऑक्शन से सेल परचेज करके डिफरेंट कंट्रीज़ में इन ट्रक को लेके जाते हैं। दोनों साइडों पे ट्रक की ट्रक हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा है, आज धूप से निकली हुई है। हर नस्ल के ट्रक मिलेंगे इधर, ट्रक, डंप, क्रेन वाले, यूनिक, हर रंग नस्ल के जो है ना
इधर आपको ट्रक मिलेंगे। अभी इधर से बाहर की तरफ चलते हैं। ये अभी तक सी सेक्शन ही चल रहा है। इधर भी टोटली इस पार्किंग में भी हर रंग नस्ल के ट्रक हैं। जापान की तो ये सबसे बड़ी ऑक्शन है, लेकिन दुनिया की भी आई गेस ये ट्रकों की जो है ना, एट अ टाइम हर वीक सबसे ज़्यादा बिडिंग होती है और सेल परचेज होते हैं ट्रक इस ऑक्शन में। याद रहे अभी तक सिर्फ ये मैं एक सेक्शन दिखा रहा हूँ, इसके अलावा कितने ज़्यादा सेक्शन हैं। देखिए इसके ऊपर लोड करके लाए हैं। ट्वेंटी 24 आवर ये ऑक्शन ओपन रहती है। हाँ 24 आवर जो लोग हैं वो ऐसे ही ट्रक इधर लेके आते रहते हैं, और हफ्ते वाले दिन जो है ना इनकी फिर ऑक्शन होती है। ये भी हम लोग जो है ना वो सी ब्लॉक में थे, और इसके अलावा नेक्स्ट आगे भी ब्लॉक होंगे। ये देखिए इस साइड पे भी ये दूर दूर तक जो है ना ये टोटली ऑक्शन का एरिया है। मेरी राइट साइड पे जितने ट्रक हैं टोटली ऑक्शन में जो है ना वो सेल परचेज के लिए लाए गए हैं जापान के मुख्तलिफ इलाकों से। इधर बायर ज़्यादा होते हैं, इसलिए जापानीज़ प्रेफर करते हैं कि इस ऑक्शन में लाई जाए, क्योंकि फिर बायर ज़्यादा होने की वजह से चांसेस होते हैं कि ट्रक अच्छी प्राइस में सेल हो सके। पार्किंग है जी, ये बड़े ट्रकों की है, यानी कि 8 टन 10 टन 20 टन और उससे बड़े ट्रक जो है ना उनका सेक्शन इस साइड पे बनाया हुआ है। ये सेक्शन है बी सेक्शन, और वो आगे लेफ्ट साइड पे है। ये सेक्शन में हम लोग आ गए हैं।
और इधर से अभी बस आ रही है, बस पे बैठ के हम वापसी निकलेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। आज का व्लॉग अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें ताकि आपके लिए मज़ीद अच्छी वीडियो को बना सकें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।